आप सभी को शारदीय नवरात्रों की बहुत बहुत बधाई हो और माता रानी जो है वो सभी की मनोकामनाओं को पूर्ण करे। तो आज जो मैंने रेसिपी बनाई है वो मैं आपसे शेयर करने वाली हूँ। इस रेसिपी को बनाने के लिए हमारे को ज़्यादा टाइम नहीं लगता है, ये रेसिपी फटाफट बन जाती है। तो चलिए अब रेसिपी को हम स्टार्ट करते हैं और बनाते हैं। मैंने 2 उबले हुए आलू लिए हैं और उनको मैंने मैश कर लिया है अच्छी तरह से। आलू जो है वो उबले हुए होने चाहिए। और फिर उसके बाद में उसके अंदर मैंने 4-5 जो टेबल स्पून होते हैं वो डाल दिया है, अपना सिंघाड़े का आटा डाल दिया है। आप इसके अलावा दूसरा आटा जो भी व्रत में खाते हैं, जैसे कि सामक के चावल का आटा होता है या कुट्टू का आटा होता है, वो भी डाल सकते हैं इन आलूओं के अंदर। और फिर इसके बाद में मैंने इसके अंदर धनिया डाल दिया है, पिसा हुआ धनिया डाला है। और एक अलग तरह की रेसिपी है, शायद आपने ऐसे कभी नहीं बनाई होगी, तो प्लीज़ वीडियो को फुल वॉच करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक शेयर करें, तो मुझे सपोर्ट करें। तो इसमें मैंने और चीज़ें जो डाली हैं वो है काली मिर्च डाली है, पीस के मैंने फ्रेश काली मिर्च जो है वो ली है और उसको पीस के डाल दिया है। और नमक डाल दिया है, स्वाद अनुसार इसके अंदर नमक डाल दिया है। और जीरा डाला था, पहले मैंने स्टार्टिंग में इसमें जीरा डाला है और अब मैं इसमें धनिया का पाउडर डाल रही हूँ। और अपना जो नमक है इसका जो है आप हिसाब से अच्छे से एडजस्ट कर लें। और उसके बाद में हमने इसमें डालना है धनिया। मैंने धनिया जो है वो खूब सारा धनिया इसके अंदर डाल दिया है। और हमने जो है इसके अंदर थोड़ी हरी मिर्च डाल दें और इसमें पानी डालना है अब हमने। तो जब हम पानी डालें तो इसमें बहुत ज़्यादा इसको पतला नहीं करना है, इसका एक थिक पेस्ट बनाना है, पतला नहीं होना चाहिए बिल्कुल भी। तो बस फिर इन सब चीज़ों को हमने अच्छी तरह से मिला लेना है। और आप अगर आप व्रत में लाल मिर्च खाते हैं तो आप इसके अंदर लाल मिर्च डाल के इन सब चीज़ों को अच्छी तरह से मिला लें। और ये देख लें कितना थिक पेस्ट मैंने बनाया है, इतना ही होना चाहिए। उसके बाद में मैंने पनीर लिया है, पनीर मैंने इसे 100 ग्राम ही लिया है। और इसके ऊपर भी मैंने काली मिर्च का पाउडर डाल दिया है, फ्रेश काली मिर्च का, और साथ में थोड़ा इसमें मैंने नमक डाल दिया है। और इन सब चीज़ों को अच्छी तरह से मिला दें, पनीर के ऊपर अच्छी तरह से लग जाएं। और फिर उसके बाद में मैंने एक पैन के अंदर रख दिया है, तेल गर्म करने के लिए रख दिया है। और अब मैं इससे जो है एक बहुत ही मज़ेदार डिश बनाने वाली हूँ। तो आप देखिए कि अब मैंने क्या बनाया है। तो मैंने जो है ऐसे एक पनीर का जो पीस है, पनीर के ऊपर जो है आप थोड़ा ऊपर से नींबू भी डाल दें खटास के लिए। और नींबू ना हो तो आप इसके अंदर अमचूर पाउडर भी डाल सकते हैं, क्योंकि अमचूर भी आप जो है खा सकते हैं इसमें, जो ये अपना होता है व्रत के अंदर खा सकते हैं। और फिर हमने ये जो बैटर मैंने बना के रखा है आलू का और सिंघाड़े के आटे का मसालों के साथ में, तो ये जो पनीर के ऊपर हमने इनको अच्छी तरह से कोट कर देना है। और जो बैटर है वो पतला नहीं होना चाहिए, बिल्कुल भी ज़्यादा पतला नहीं होना चाहिए, बस ऐसा हो कि भाई इसके साथ में चिपक जाए। और बहुत ही मज़ेदार इसके पकौड़े बने, बहुत ही सबको बहुत ही पसंद आए। कुछ तो मैंने ऐसे पनीर के साथ बना लिए थे और कुछ ऐसे प्लेन जो है सिंघाड़े का आटा और साथ में इसमें आलू जो है उसके साथ ही बनाए थे। तो दोनों तरह से जो है बहुत ही बढ़िया बने ये पकौड़े, बहुत ही मज़ेदार बने। तो वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। मुझे सपोर्ट करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक शेयर करें। आपको बहुत बहुत नवरात्रों की शुभकामनाएँ। थैंक यू वेरी मच। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। अपना और सबका ख्याल रखें। गॉड ब्लेस यू ऑल।